तो देखो जी, आज हम इसकी टाइमिंग चेन बदलवाने जाएंगे क्योंकि इसकी टाइमिंग चेन बहुत लूज़ हो चुकी है। इसका टेंशनर भी बिल्कुल मतलब एडजस्ट नहीं कर पा रहा। मैं आपको इसकी आवाज़ सुना देता हूँ पहले। ये हमारी अपाची है 180। स्टार्ट करते हैं। ये टेंशनर होता है जी, ये एडजस्ट करता है चैन को। अब इसकी एडजस्टमेंट फुल ख़त्म हो चुकी है। इसका मतलब चैन जो है ना बहुत ज़्यादा लूज़ हो गई है। तो आज इसकी चैन बदलवाते हैं, फिर आपको दिखाते हैं नेक्स्ट वीडियो में।